यूपी ट्रिपल एससी का जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आउट हो चुका है दोस्तों। यदि आपका ये एग्जाम क्लियर हुआ था, आपने टाइपिंग टेस्ट दिया है, तो आप जाकर sarkari-result.com से अपना टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। एंड दोस्तों, आपको मेरी दी हुई इंफॉर्मेशन बिल्कुल रियल लगती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि जो मैं इंफॉर्मेशन देती हूँ वो आपके लिए कितनी ज़्यादा यूज़फुल है।